हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी ओप्पो का A6 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी ओप्पो का A6 जो लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसमें 100% फिक्स करूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन की लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में चला गया है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी पड़ेगी जिसपे साउंड कम आता है। तो सिंपली मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पे आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा। सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको आना सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है, एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है, हमारे स्पीकर में आवाज़ कम हो गई है, आ नहीं रही है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ओप्पो के डिवाइस में जनरली होता क्या, अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड आ नहीं रहा है या कम आ रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे। उसमें आपके बग हैं प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर के साथ ही फिक्स होगा। देन उसके ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी एंड कन्वीनियंस, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर से आपको ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, इंटरेक्शन। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग पे। सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग। आपको चेक कर लेना ये लेफ्ट है कि राइट है। ये एक स्पीकर की सेटिंग होती है। यहाँ से आप जिन मोबाइल में 2 स्पीकर होते हैं उनका एक बंद कर सकते हैं, ऊपर या नीचे का, किसी भी साइड का कर सकते हो। जिनके में एक ही उषा है उसे परमानेंटली बंद कर सकते हो। ये स्पीकर की सेटिंग है। तो आप चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी बीचों बीच में था, फिर भी साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। एक बार क्या करना, आपको बीचों बीच में है तो लेफ्ट या राइट कर देना, दोबारा से बीचों बीच में लगा देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो आपको एक बार इसे हिला देना है, अपडेट कर देना है, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको आ जाना है बैक। अब किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में पानी बच चुका है या धूल मिट्टी भर गई, पानी कैसे निकालें स्पीकर में से, या धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आता है। आपको किसी एक ब्राउजर पे चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, बिल्कुल फ्री है। तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि वेबसाइट पर है, हम गूगल पर। देन आपको थोड़ा सा ऊपर क्लिक करना है, ऊपर की साइड ले जाना है। यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिखाई देगा वाटर से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा, पानी भरा होगा वो भी निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं। तो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, काफ़ी लाउड साउंड हुआ होगा। पता नहीं, मुझे साउंड नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। अगर बाई चांस आपको नहीं आया हो तो आप इस पर क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होता है। 20 सेकंड तक लगा चलने देना। आपका स्पीकर में से पानी धूल मिट्टी कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। तो इस सेटिंग को आपको ट्राई करना है।